सब्सक्राइब कीजिए ज़ायकेदार खाना चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू ज़ायकेदार खाना। आज मैं आपको सूखी खांसी और गले में जो दर्द होता है उससे छुटकारा पाने के उपाय बताऊंगी। जब भी मौसम चेंज होता है तो इन्फेक्शन से या फिर हम कोई ठंडी चीज़ें खा देते हैं तो गले में दर्द होने लगता है, खांसी शुरू हो जाती है। उसी खांसी और गले के दर्द से छुटकारे के लिए आज मैं आपको एक बेहतरीन नुस्खा बताऊंगी। ये नुस्खा दादी माँ का आजमाया हुआ है, बहुत ही पुराना नुस्खा है। एक गिलास में मैंने पानी लिया है। अब इस पानी को मैं हल्का गुनगुना कर लेती हूँ। पानी को हल्का गुनगुना गर्म कर लेती हूँ एक पैन में डालकर। पानी को उबालना नहीं है। देखिए हल्का गुनगुना हो चुका है। अब मैं इसको निकाल लेती हूँ। गुनगुने पानी को मैंने एक गिलास में निकाल लिया है। एक गिलास पानी में मैं एक छोटा चम्मच नमक डालूंगी, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर मिक्स कर लेंगे। अब इस हल्दी और नमक वाले पानी से हमें करारा करना है। पानी का एक घूंट लें और गले में हिलाते रहें जब तक कि पानी गर्म लगे। जब तक इस पानी को गले में चलाते रहें। इस पानी को पीना नहीं है, सिर्फ इससे गरारे करना है। इसी तरह पानी का एक एक घूंट लेते रहें और गरारा करते जाएं। सारे गिलास का गरारा करना है। इस हल्दी और नमक वाले पानी से गरारे करने से हमारे गले में अच्छी तरह सिकाव होगा। गले में जो भी सूजन और गले में दर्द होगा वो खत्म होगा। नमक और हल्दी वाले पानी से दिन में 3-4 बार गरारे करिए, गले को बहुत ही ज्यादा फायदा होगा। नमक और हल्दी वाले पानी से गरारे करने के बाद क्या करना है अब वो मैं आपको बताती हूँ। सूखी खांसी से छुटकारा पाने के लिए अब मैं आपको उपाय बताती हूँ। 1 चम्मच मैंने पिसा हुआ अदरक लिया है। 2 इंच अदरक का टुकड़ा लेकर इसको पीस लें या फिर इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। अब इस पिसे हुए अदरक से मैं इसका रस है वो निकाल लेती हूँ। एक छन्नी से छान कर इसका जूस निकाल लेंगे। इस रस में से अब मैं 1 चम्मच रस लूँगी। 1 चम्मच अदरक का रस है। अब इस रस को मैं हल्का गुनगुना गर्म कर लेती हूँ। तो इसमें बबल आने लगे हैं, बस इतना ही इसको गर्म करना है। 1 चम्मच अदरक के रस में 1 चुटकी काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। 1 चम्मच भरकर शहद डालेंगे। तीनों चीज़ों को अच्छी तरह मिला लेंगे। देखिए फ्रेंड, ये हल्दी और नमक वाला पानी, शहद, अदरक और काली मिर्च का पेस्ट तैयार हो चुका है। इस नुस्खे को दिन में 3-4 बार करना है। सबसे पहले हल्दी और नमक वाले पानी से गरारे करना है। उसके बाद 1 चम्मच शहद वाले पेस्ट को चाटना है। ऐसा दिन में 3-4 बार करना है। ऐसा करने से गले में जो दर्द है, जो सूजन है वो खत्म हो जाएगी और जो सूखी खांसी है वो भी जाती रहेगी। 1-2 दिन में ही आपको बहुत ज़्यादा फायदा लगेगा। तो इस नुस्खे को आप जरूर आजमाइए, बहुत ही ज़्यादा आराम मिलेगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं एक बार फिर ज़ायकेदार खाने में एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो।